गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज हम लेथ मशीन के स्पेसिफिकेशन और टाइप्स ऑफ लेथ मशीन के बारे में पढ़ेंगे। स्पेसिफिकेशन का मतलब है विनिर्देश या विस्तृत विवरण। कोई भी आइटम हम मार्केट से खरीद कर लाते हैं तो हमें दुकानदार को उसके बारे में पूरी जानकारी देनी होती है। फॉर एग्जांपल बल्ब खरीद के लाना है हमें तो बल्ब का वाटेज बताना पड़ेगा। एलईडी बल्ब लेना है या सिंपल बल्ब लेना है ये बताना पड़ेगा। केवल बल्ब लिखने से काम नहीं चलेगा। इसी प्रकार किसी भी इंस्ट्रूमेंट या मशीन है उसके बारे में विस्तृत जानकारी देने के लिए उसका हमें पूरा स्पेसिफिकेशन देना पड़ेगा। तो लेथ मशीन के स्पेसिफिकेशन में सबसे पहले आता है साइज ऑफ लेथ। साइज का मतलब है कार्यखंड का अधिकतम साइज जिसे लेथ मशीन पर पकड़कर कार्य कर सकते हो। कार्यखंड के साइज का मतलब है कार्यखंड का डायमीटर और उसकी लेंथ कि मैक्सिमम कितने डायमीटर का और कितनी लेंथ का जॉब है वो हम लेथ मशीन पे बांध सकते हैं। इसके अलावा लेथ को पूर्ण रूप से विनिर्देशित करने के लिए हमें निम्न विवरण की और आवश्यकता होती है जो इस प्रकार है। सबसे पहले मैक्सिमम स्विंग और बेड, यानी बेड के सापेक्ष मैक्सिमम स्विंग कितना है। ये लेथ मशीन का सिंपल लाइन डायग्राम है जिसमें लेथ मशीन के मुख्य भाग हेड स्टॉक, टेल स्टॉक, कैरीज, बेड आदि को दर्शाया गया है। तो हमारा सबसे पहला आइटम है मैक्सिमम स्विंग और बेड। इसका अर्थ यह है कि ये बेड है तो इस बेड का जो टॉप है इससे इसके सेंटर के साथ हम मैक्सिमम कितने डायमीटर का वर्कपीस बांध सकते हैं तो वो कहलाएगा मैक्सिमम स्विंग और बेड। यानी बेड के सापेक्ष हम कितने मैक्सिमम डायमीटर का वर्कपीस है वो लेथ मशीन में बांध सकते हैं। सेकंड है मैक्सिमम स्विंग और कैरीज। तो ये आपका कैरीज है तो कैरीज का टॉप बिंदु बेड से थोड़ा ऊपर है, इसलिए इस कैरीज के सापेक्ष मैक्सिमम कितने डायमीटर का वर्कपीस हम बांध सकते हैं वो आपका हो जाएगा मैक्सिमम स्विंग और कैरीज। तो मैक्सिमम स्विंग और कैरीज है वो मैक्सिमम स्विंग और बेड से थोड़ा कम होगा। इसके बाद में हाइट ऑफ सेंटर्स और बेड। लेथ मशीन में हम सेंटर लगाते हैं, एक सेंटर हेड स्टॉक में लगाते हैं, एक सेंटर टेल स्टॉक में लगाते हैं। तो ये जो आपका बेड है इस बेड से इसमें जो सेंटर लगाते हैं उस सेंटर की मैक्सिमम हाइट कितनी है वो कहलाएगी आपकी मैक्सिमम हाइट ऑफ सेंटर्स ओवर बेड। इसके बाद में मैक्सिमम डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स। एक सेंटर हेड स्टॉक में हो गया आपका, एक सेंटर टेल स्टॉक में हो गया, तो इन दोनों के बीच में मैक्सिमम कितनी दूरी होती है वो कहलाएगी मैक्सिमम डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स। इसके बाद में लेंथ ऑफ बेड। ये आपका बेड है तो इस बेड की मैक्सिमम लेंथ कितनी है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक जो लेंथ है वो कहलाती है लेंथ ऑफ बेड। तो लेंथ ऑफ बेड। इसी प्रकार बेड है उस बेड की विड्थ कितनी है, चौड़ाई कितनी है वो हो जाएगी विड्थ ऑफ बेड। इसके बाद में मोस्ट टेपर ऑफ सेंटर। लेथ मशीन के हेड स्टॉक और टेल स्टॉक में हम सेंटर लगाते हैं तो इन सेंटर में मोस्ट टेपर कटा होता है ताकि इनको हम स्पिंडल की नोज में बने हुए टेपर में फिट कर सकें। तो जिस प्रकार का टेपर आपका स्पिंडल में कटा होता है उसी प्रकार का टेपर है वो सेंटर्स में कटा होता है ताकि ये सेंटर है वो आपके हेड स्टॉक और टेल स्टॉक की स्पिंडल में फिट हो जाए। तो वो कहलाएगा आपका मोस्ट टेपर ऑफ सेंटर। इसके बाद डायमीटर ऑफ होल थ्रू स्पिंडल। इसका मतलब है खराद मशीन की स्पिंडल है उसका बोर साइज क्या है जिसके अंदर से अधिकतम साइज की लोहे की रोड है वो गुजर सकती है, वो कहलाता है डायमीटर ऑफ होल थ्रू स्पिंडल। इसके बाद में आपका है फेस प्लेट डायमीटर। कभी कभी हमें चक को हटा के उसके ऊपर फेस प्लेट लगानी पड़ती है तो फेस प्लेट का डायमीटर कितना है वो हो जाएगा
फेस प्लेट डायमीटर। इसके बाद में टूल पोस्ट की साइज़ क्या है, वो टूल पोस्ट की साइज़ आ जाएगी। इसके बाद में नंबर ऑफ स्पिंडल स्पीड्स, यानी कितनी स्पीड है, नंबर ऑफ स्पीड है जिनके ऊपर हम इस लेथ मशीन को चला सकते हैं, वो हो जाएगी आपकी नंबर ऑफ स्पिंडल स्पीड्स। नेक्स्ट है लीड स्क्रू डायमीटर एंड नंबर ऑफ थ्रेड पर सेंटीमीटर। लीड स्क्रू है उसका डायमीटर कितना है और पर सेंटीमीटर में थ्रेड कितने हैं, वो हो जाएगा आपका। इसके बाद में पिच रेंज ऑफ मेट्रिक एंड इंच थ्रेड, या आपको थ्रेड काटने हैं जॉब के ऊपर, मेट्रिक काटने हैं या इंच में काटने हैं, उनकी पिच रेंज क्या है, वो हो जाएगी पिच रेंज ऑफ मेट्रिक एंड इंच थ्रेड। इसके बाद में लास्ट में आपका है पावर ऑफ इलेक्ट्रिक मोटर, यानी जो आपने मोटर लगाई है वो कितने पावर की है, 1 HP की है, 2 HP की है, 3 HP की है, या कितने किलोवाट की है, वो आपकी हो जाएगी पावर ऑफ इलेक्ट्रिक मोटर। तो ये आपका हो गया स्पेसिफिकेशन ऑफ लेथ, यानी लेथ को पूर्णतया परिभाषित करने के लिए हमें ये इतने आइटम हैं, इनकी आवश्यकता होगी जिससे कि हम एग्जैक्ट स्पेसिफिकेशन उसका दे पाएँ। अब नेक्स्ट हम चलते हैं टाइप्स ऑफ लेथ। लेथ मशीन है वो विभिन्न वेराइटी ऑफ टाइप्स एंड साइजेज में उपलब्ध है। एक बहुत छोटी बेंच लेथ से लगा के गाइगेटिक लेथ है वो उपलब्ध है। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ लेथ है वो इस प्रकार से हैं: इंजन लेथ, बेंच लेथ, स्पीड लेथ, टूल रूम लेथ, स्पेशल पर्पज़ लेथ, टरेट लेथ एंड ऑटोमेटिक लेथ। तो इनके बारे में हम एक एक करके विस्तृत रूप से पढ़ेंगे। सबसे पहले इंजन लेथ। इंजन लेथ आपकी ये बेसिक टर्निंग मशीन है, मोस्ट बेसिक फॉर्म ऑफ लेथ मशीन। इंजन लेथ में आपके मुख्यतः ये आपकी इंजन लेथ ही है एक तरह से, जिसमें कि मुख्यतः हेड स्टॉक होता है, टेल स्टॉक होता है, कैरिज होता है और बेड होता है। तो ये इंजन लेथ होती है, ये बेसिक टर्निंग मशीन होती है जिसमें कि ये मुख्य भाग होते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट है आपके बेंच लेथ। बेंच लेथ, बेंच लेथ है ये भी एक तरह से स्मॉल इंजन लेथ ही है, लेकिन हम इसे बेंच के ऊपर माउंट कर सकते हैं। जिस प्रकार बेंच वाइज को हम बेंच पे लगा सकते हैं, इसी प्रकार बेंच लेथ है, इस बेंच लेथ को भी हम बेंच के ऊपर लगा सकते हैं। तो बेंच लेथ है ये भी एक तरह से स्मॉल इंजन लेथ ही है, इसमें भी वही सारे भाग होते हैं जो कि एक इंजन लेथ में होते हैं, लेकिन इस पर स्मॉल एंड लाइट जॉब है जिनके ऊपर हमें परिशुद्धता से कार्य करना है, उसके लिए इस बेंच लेथ है इसका उपयोग किया जाता है। इसके बाद में स्पीड लेथ। आपके जितने भी लेथ मशीन्स हैं उन लेथ मशीन में जो सिंपलेस्ट फॉर्म है लेथ मशीन का वो स्पीड लेथ होता है। स्पीड लेथ होती है इसमें आपका केवल हेड स्टॉक और टेल स्टॉक होता है, न तो इसमें कैरिज होता है और न ही इसमें लीड स्क्रू होता है। तो अब आपके कैरिज नहीं है तो फिर टूल को कैसे पकड़ेंगे हम? तो इसमें टूल को पकड़ने के लिए एक रेस्ट होता है, जो कि ये हेड स्टॉक टेल स्टॉक के बीच में एक रेस्ट लगा होता है। इस रेस्ट पे ऑपरेटर हाथ के द्वारा ही उस टूल को पकड़ के गाइड करता है। स्पीड लेथ है इसका यूज़ अधिकतर वुड वर्किंग लेथ के रूप में, मेटल स्पिनिंग लेथ के रूप में और पॉलिशिंग लेथ के रूप में किया जाता है। तो सबसे सिंपल है इसका वुड वर्किंग लेथ, लकड़ी का कार्य करने के लिए। तो लकड़ी के कार्य के रूप में जैसे हम चकला है, बेलन है, आपका पलंग है, उसके पाए हैं, ये बनाते हैं, तो उसमें कार्यखंड को तो हेड स्टॉक में बांध दिया जाता है और जो चीजल है या फाइल है उसको वर्कर खुद हाथ में पकड़ के ऑपरेट करता है रेस्ट के सहारे, इसलिए क्योंकि इसमें
केवल हेड स्टॉक और टेल स्टॉक ही है, न तो कैरिज होता है न लीड स्क्रू होता है। तो जितनी भी लेथ मशीन है उसमें सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ लेथ है वो आपकी स्पीड लेथ है। इसके बाद में टूल रूम लेथ। टूल रूम लेथ होती है, ये भी इंजन लेथ ही होती है, लेकिन ये परिशुद्ध इंजन लेथ है जिसमें कि टूल और डाई बनाने के लिए एडिशनल अटैचमेंट लगे हुए हैं। एडिशनल अटैचमेंट जैसे कि क्विक चेंज गियर्स है, लीड स्क्रू फीड रोड है, टेपर अटैचमेंट है, थ्रेड डायल चक है, ड्रॉ इन कोलेट है आदि स्पेशल अटैचमेंट लगे हुए रहते हैं ताकि हम टूल और डाई मेकिंग के लिए इसको यूज कर सकें। तो ये भी आपकी इंजन लेथ ही है, लेकिन ये परिशुद्ध इंजन लेथ है जिसको परिशुद्ध आइटम बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद में आता है स्पेशल पर्पज़ लेथ। स्पेशल पर्पज़ लेथ होती है, ये भी इंजन लेथ का ही रूप होती है, लेकिन इसमें हम उन कार्यखंडों के ऊपर कार्य कर सकते हैं जो कि हम कन्वेंशनल लेथ होती है उनके ऊपर नहीं कर सकते हैं। थैंक यू।